बच्चों, आप सबका स्वागत है बच्चों। यहाँ पर कितने डिफरेंट डिफरेंट एनिमल्स है बच्चों। आओ बच्चों, इन एनिमल्स को जाने और इनकी साउंड्स को। टाइगर। हो वाओ बच्चों, टाइगर देखो कैसे करता है। हॉर्स। हॉर्स। पिग। ईगल। ईगल। स्क्वायरल। स्क्वायरल। डॉग। स्नेक। बच्चों, आप सबका फेवरेट एनिमल्स कौन सा है? ये देखो बच्चों, टाइगर। थैंक यू बच्चों।